अस्सलाम वालेकुम। हाय फ्रेंड्स, मैं दिलशाद, आप सभी का फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपना पर्सनल कॉल, आपका गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड या आपके घर के मेंबर से किसी का कॉल आती है तो आप चाहते हो कि मेरा कॉल मेरे बगल वाले को सुनाई ना दे। तो फ्रेंड, आज इस टॉपिक में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। फ्रेंड्स, आज ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो फ्रेंड, मैं आपको करके दिखा रहा हूँ ये ट्रिक कैसे वर्क करता है, किस तरह काम करता है। फ्रेंड, आपको सिंपल ईमो को ओपन कर लेना है। जैसे फ्रेंड आप ईमो को ओपन करेंगे तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, फ्रेंड मैं आपको एक करके दिखा दे रहा हूँ। जैसे आप फ्रेंड देख सकते हैं, इस पर आप ओके करेंगे। आपको सिंपली आप ओके करने के बाद आप यहाँ पे 3 ऑप्शन आता है, इसे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। प्ले ऑन एयर स्पीकर, दूसरा ऑप्शन है रिप्लाई का और तीसरा है डिलीट का। तो सिंपली आपको प्ले ऑन एयर स्पीकर पे ऑन कर देना और क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे सबसे ऊपर एक कान का इमेज बन के आ चुका है। जैसे आप फ्रेंड आपकी कॉल आती है, आप कॉल रिसीव करते हो, आप चाहते हो कि मेरी कॉल मेरे बगल वाला ना सुन सके, वो आपके कितने करीब में हो तो आपकी कॉल नहीं सुन सकता फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप चाहते हैं मैं इसको बंद कर दूं तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप देख पा रहे होंगे, प्ले ऑन, लोड स्पीकर, रिप्लाई, डिलीट, यहाँ पे 3 ऑप्शन देखने को मिलता है। फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे प्ले ऑन, लोड स्पीकर जो पहला ऑप्शन है, आप दूसरा है जो रिप्लाई का और तीसरा है डिलीट का। तो सिंपली आपको इस पर ओके कर देना है। इससे फ्रेंड आप सिंपली इस पर ओके करेंगे तो आपका ये ऑन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो